बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में जारी शदीद गर्मी की लहर कब तक जारी रहेगी और कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में मूसलाधार बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। महकमा मौसम डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक गर्मी की ये शदीद लहर वक्फे वक्फे से 26 सितंबर तक जारी रहेगी। ताहम इस दौरान कराची, हैदराबाद, सखर, नवाबशाह, लालकाना, बदीन, ठट्टा, थरपारकर, नगर पारकर, उमरकोट, मिठी, इस्लामकोट, छाछड़ो, सांगड़, नवाबशाह, मोरो, नुशरत, फिरोज, कंडेरो, दादू, कमर, शहदादपुर, पनवाकिल समेत सिंध के तमाम इलाकों में आने वाली मजीद 5 से 6 रोज के दौरान मौसम खुश्क होगा और इस दौरान चंद इलाकों में लोकल एक्टिविटी के बायस गरज चमक के शदीद तूफान बनेंगे और गरज चमक के साथ बारिश का बायस बनेंगे। जबकि बारिशों के नए सिलसिले की बात करें तो 26-27 सितंबर से इंशाल्लाह बारिशों का एक और नया सिलसिला कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में दाखिल होने का इम्कान है। ताहम इस दौरान कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में कहीं हल्की से तेज तो बाद मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है।